अच्छा यार एक चीज नहीं समझ में आई, रोनाल्डो ने चैनल बनाया 10-12 घंटे में काम तमाम कर दिया, 10 मिलियन हो गए यार। वो गोल्डन प्ले बटन तो बाहर ही बैठे थे क्या यूट्यूब वाले? अरे भाई एक प्रोसेस होता है, मतलब अप्लाई करना होता है, फिर आता है, 15-20-25 दिन लगते हैं। मेरा गोल्डन प्ले बटन नवंबर में आएगा। यूट्यूब वालों को पता था, उसने चैनल बना लिया भाई साहब ने, वहीं से अपना छोटू भेज दिया कि छोटू निकल तू गोल्डन प्ले बटन लेके निकल जल्दी।